एलर्जी आराम से निकल जाए। एलर्जी इज नॉट अ डिफिकल्ट थिंग, है ना। देखो, एलर्जी बेसिकली दो चीजें इसमें मैं बता देता हूं। हिस्टामिन एक आपके शरीर में हिस्टामिन बायोकेमिकल है, जो ज्यादातर आपके गट में होता है। वो गट में रिलीज होता है हिस्टामिन, है ना। और भी जगह होता है मगर गट में प्राइमरी उसकी जगह है। क्यों? क्योंकि आप जब भोजन करते हैं तो नेचर ने देखिए कितना ख्याल रखा। जो प्रकृति माँ है उसने कितना ख्याल रखा कि आप जब खाएंगे तो कुछ उल जुलूल चीजें भी जाएंगी आपके गट में। उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हिस्टामिन रिलीज होता है। ठीक है। अब आपने दवाई खाना शुरू किया, और दवाई क्या है? उल जुलूल चीज है ना। आपके खाने भोजन तो नहीं है, फूड तो नहीं है, मेडिसिन। तो बचपन से एक 2 किलो का बच्चा पैदा होता है, और उसको वैक्सीनेशन के नाम पे कितने केमिकल डाले जाते हैं उसके अंदर। तो आप देखिए, शरीर हमेशा जो भी दवाई खाते हैं उसका 95% मिनिमम निकालने की कोशिश करता है। मगर उसको अगर ओवरलोड कर देंगे तो कुछ हिस्सा आपके शरीर में चला जाएगा। इसी तरीके से डोजेज टाइट्रेट की जाती है, बनाई जाती है। जैसे आप पैरासीटामोल खाते हैं 500 मिलीग्राम, तो 495 मिलीग्राम आपका शरीर निकाल देगा। उसको न्यूट्रलाइज करेगा, निकाल देगा। लेकिन आप 5 मिलीग्राम और लोड कर देंगे, उसमें ज्यादा डाल देंगे, तो एक निश्चित समय में वो 5 मिलीग्राम जो है वो शरीर में घुस जाएगा। और इस तरीके से आपकी दवाई को शरीर में डाला जाता है। तो ये तो टॉर्चर है ना। ओवरलोड किया जाता है ना किसी चीज को, आपके शरीर को, टॉर्चर है ये। दवाई खाना एक टॉर्चर वाली चीज है, क्योंकि यही सोचा जा रहा है। और ये एब्रामिकल थॉट प्रोसेस है, वेस्टर्न एब्रामिकल थॉट प्रोसेस है, कि हर चीज का एक स्टैंडर्ड होना चाहिए। यानी हर एक इंसान 5 फुट 5 इंच का ही होना चाहिए। अगर ज्यादा है तो बीमार है, अगर उससे कम है तो बीमार है ना। आपकी हर चीज में ये स्टैंडर्ड डाला गया। देख लो, ब्लड प्रेशर 120/80 ही होना चाहिए। अगर कम है तो बीमार है, अगर ज्यादा है तो बीमार है। शुगर लेवल एक लेवल पे ही होना चाहिए। उससे ज्यादा है तो बीमार है, उससे कम है तो बीमार है। जबकि ह्यूमन रेस में वेरिएशन, ह्यूमन बीइंग और जीवित लाइफ में वेरिएशन ही उसकी स्ट्रेंथ होती है। अब इन फिरंगियों ने, इन महामूर्खों ने एक स्टैंडर्ड डाल दिया, क्योंकि इनको धंधा करना है। इनको कोई फर्क नहीं, इनको बुद्धि तो होती नहीं है। फिरंगियों को बुद्धि नहीं होती, सबसे मूर्ख प्रजाति है ये। आज तक की मानवता की हिस्ट्री में ये फिरंगी सबसे मूर्ख होते हैं। ठीक है ना। और हम उनके भी गुलाम हैं, तो हम क्या हुए? महामूर्ख। लाइफ में वेरिएशन, डाइवर्सिटी होती है। किसी को ज्यादा ब्लड प्रेशर चाहिए, किसी को ज्यादा ब्लड शुगर चाहिए, किसी को कम चाहिए। किसी की हाइट ज्यादा होगी, किसी की कम होगी। ठीक है ना। तो इस तरीके के स्टैंडर्ड अगर हम डाल दें, और आप पहुंच जाएं इन्हीं के चमचों के पास में, पढ़े लिखे जो इसी सिस्टम में पढ़े लिखे निकल के आए हैं। वैसे भी पढ़े लिखे लोग समझदार नहीं होते, मालूम है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का रिसर्च है, 25 साल की पढ़ाई आपका 70% इंटेलिजेंस खत्म कर देती है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी सुना है ना? ऑनलाइन जाओ, चेक करो। उसका रिसर्च कहता है 25 साल जिसने पढ़ा है इस सिस्टम में, वो 70% बेवकूफ वैसे ही हो चुका है, और वो कभी भी वापस बुद्धिमान नहीं बनेगा। तो देखिए, आपके पढ़े लिखे लोगों ने दुनिया का क्या कर दिया। आपको बीमार कर दिया, और आप खुश हैं उसमें, क्वेश्चन भी नहीं कर रहे। तो इस तरीके का स्टैंडर्डाइजेशन, इस तरीके का आपका, आपके शरीर में जब भी हम कोई ऐसी चीज डालें जो जिसके लिए डिजाइन नहीं होती, खराब ही होगा, अच्छा हो नहीं सकता। और हम क्या कर रहे हैं? फीवर, जिससे इन्फेक्शन मरता है, खत्म होता, जैसे फीवर आएगा फीवर डाउन कर दोगे, उल्टी आएगी उल्टी बंद कर दोगे, दस्त आएगा दस्त बंद कर दोगे, दर्द आएगा दर्द काट दोगे। अरे भाई, शरीर हमेशा अपने आप को ठीक ही करता है, कभी खराब नहीं करता। भाई, एक ह्यूमन बीइंग अपने बुद्धि से फांसी चढ़ जाए,
ये बात तो हो सकती है, मगर शरीर कभी भी नहीं मारेगा अपने आप को। इसमें कोई डिबेट नहीं हो सकता। यानी कि शरीर जो भी कर रहा है अच्छा कर रहा है, और हम उसके खिलाफ में काम कर रहे हैं, है कि नहीं? और फिर कमजोर हो गया शरीर आज के टाइम पे, तो हिस्टामिन रिलीज बार बार होने लग जाएगा। अब शरीर कहेगा ये क्या कहानी है, इतना तो रिलीज होने के लिए डिजाइन नहीं हुआ, किया गया हमें। तो हिस्टामिन न्यूट्रलाइज करता है ना, खत्म करता है, वो अपने ही शरीर को खत्म करने लग जाएगा ज्यादा रिलीज होगा तो। फिर शरीर क्या बोलेगा, नहीं निकालना हिस्टामिन। तो हिस्टामिन इनटॉलरेंस हो गया। इसको क्या कहते हैं, एलर्जी। अब आप खाएंगे तो शरीर निकालेगा ही नहीं न्यूट्रलाइज करने के लिए वो हिस्टामिन। अब शरीर निकाल भी नहीं रहा, दूसरा वो चाहिए भी नहीं, तो बाहर फेंकने की कोशिश करेगा, खांसी आ जाएगी, स्किन पे असर आ जाएगा, रैशेज आ जाएंगे, क्योंकि आपके शरीर को चाहिए नहीं था, मगर आपने तो वो सिस्टम ही खत्म कर दिया जिसकी वजह से न्यूट्रलाइज कर देता। एलर्जी का मतलब इनटॉलरेंस भी होता है, झेल नहीं पा रहे आप, है ना? आप अगर जीवन को सही गलत में बांट दें तो कई चीजें ऐसी जिससे झेला ही नहीं जाएगा आपको, है ना? आज सासू माँ नहीं झेल रही, हाँ, आज बहू नहीं झेल रही, आज बॉस नहीं झेल रहा, आज पढ़ाई नहीं झेल रही बच्चों को, हर चीज में तो एलर्जी है। अब तो ग्लूटेन एलर्जी आ गई है जी, खाने से ही एलर्जी है, क्या करोगे आगे जाके, हर चीज की एलर्जी आ जाएगी, शरीर ही खराब हो जाएगा। तो दो चीज, हिस्टामिन इंटॉलरेंस होता है, हिस्टामिन रिलीज ज्यादा हो गया और शरीर उसको नहीं रिलीज कर पा रहा, तो एलर्जी आएगी। दूसरा, आपके शरीर का ही अपना टॉलरेंस, जैसे मैंने बताया, झेलने की क्षमता अगर कम है, तो सबसे पहला काम क्या, झेलने की क्षमता बढ़ानी। ठीक है, दूसरा काम क्या, उसका शरीर का रीवैम्प रीजुविनेशन करना पड़ेगा, जहां पे कि ये इसके जितने भी बल हैं, स्ट्रेंथ हैं, इसको वापस देना पड़ेगा जो हमने खत्म किया। और कुंभक बल वृद्धि, सबसे पहला इलाज शरीर का क्या है, कुंभक। क्योंकि आयुर्वेद के हिसाब से यथा बलम तथा चिकित्सा, जितना शरीर का बल होगा उतना ही शरीर ठीक कर पाएगा। दुनिया में कोई दवाई आपको ठीक नहीं करती, कोई भोजन आपको ठीक नहीं करता, भगवान आ जाए तो आपको ठीक नहीं कर पाएंगे, स्टैंप पेपर पे लिख लीजिए, भगवान भी आके आपको ठीक नहीं कर सकते। कौन ठीक कर सकता, आपका शरीर, इसके बल जो हैं वही ठीक करेंगे। तो ये बल कैसे, इस बल वृद्धि होती है कुंभक से, कुंभक से ही बल वृद्धि होती है, और आपका शरीर आपको ठीक करेगा अगर इसके बल वृद्धि हम कर दें।